हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टू माय चैनल। फोनिक्स में आज सिखाने वाली हूँ एलकेजी और यूकेजी के लिए बिगिनिंग्स ऑफ साउंड ऑफ द वर्ड। ओके, बिगिनिंग साउंड में अभी कई वर्ड्स आप लोगों को मैंने सीवीसी पैटर्न सिखाया है। प्रीवियस वीडियो में मैंने सीवीसी पैटर्न सिखाया है। सीवीसी यानी कॉन्सोनेंट्स, वोवल और कॉन्सोनेंट्स, 3 लेटर वर्ड्स के। ओके, कॉन्सोनेंट्स, वोवल, कॉन्सोनेंट्स 3 लेटर वर्ड्स के पैटर्न है। अभी इसी में मैं आपको किस तरह वो साउंड करते हैं वो मैं बताने वाली हूँ विद द वोवल साउंड ए ई आई ओ यू पे। ओके, तो पहले जाएंगे ए पे जाते हैं। ओके, वोवल ए में जाए देखेंगे। अब यहाँ पे मैंने लिखा है स्पेलिंग BAT। ओके, BAT बैट। बिगिनिंग साउंड कौन सा है? ब फॉर बी, बैट, ब बैट। ओके, सेकेंड MAN मैन। फर्स्ट लेटर कौन सा है? बिगिनिंग साउंड म मैन। ओके, अब यहाँ पे FAN। ये देख, F कॉन्सोनेंट है, A वोवल है और N कॉन्सोनेंट है। FAN क्या बोलते हैं? फैन। बिगिनिंग साउंड क्या है? फ, FAN फैन। ओके, थर्ड बात में MAT बिगिनिंग साउंड क्या है? म, MAT मैट, म मैटर। ओके, यहाँ पे MAP बिगिनिंग साउंड क्या है? म मैप, म। ओके, मैप। अब दूसरा कौन सा था? FAT फ, फैट। बिगिनिंग साउंड क्या है? फ, फैट। यहाँ पे बिगिनिंग साउंड क्या है? ज, जैम, JAM, ज जैम। ये कौन से? RAT रैट। बिगिनिंग साउंड के र, रैट, र रैट। DAM ड, डैम। फॉर बिगिनिंग साउंड के ड, DAM डैम। PAN कौन सा साउंड है? प, पैन, प पैन। LAD लैड, ल लैड, ल लैड। GAS ग गैस, ग गैस। VAN व वैन। क्या बोलते इसमें? व वैन। TAP टैप, ट टैप, TAP ट टैप। TAG ट टैग। क्या बोलते हैं? TAG ट टैग। अब दूसरा क्या है? SAD स सैड, स सैड। LAD ल लैड, लैड हो गया। लैप लिखती, लैप, लैप, ल लैप। SAT स सैट। WAX व वैक्स। क्या आता है? व वैक्स। फिर RAG रैग, र रैग, RAG र रैग। फिर PAD प पैड, प पैड। BAD ब बैड, BAD ब बैड। FAX फ फैक्स। क्या आता है? फ फैक्स। NAP न नैप। क्या आता है? न नैप। ध्यान में आ गया? ए वर्ड्स में जितने भी थे मैंने सिखाया। दूसरा भी है CAR कार, कार। ओके, फिर रैट हो गया, सेट हो गया। ओके, मोस्ट ऑफ वर्ड्स इसमें हो गया। आप लोगों को मैंने 3 लेटर वर्ड्स किस तरह प्रोनाउंस करना है ए वोवल साउंड्स का वो मैंने आप लोगों को सिखा दिया है।
अभी हम सीखेंगे ए के बाद कौन सा वोवल आता है, बताइए। ए के बाद कौन सा आता है, ई। ओके, अब सेकेंड वोवल साउंड्स होगा ई पे। सीवीसी पैटर्न है, सो कॉन्सोनेंट्स, कॉन्सोनेंट्स और वोवल्स, कॉन्सोनेंट्स। ओके, अभी ई पे बीईडी ब, बेड, बीईडी ब, बेड। HEN बिगिनिंग साउंड ह, हैंड, ह, हैंड। BEG ब, बैग, ब बिगिनिंग साउंड क्या आता है, ब, बैग। WEB व, वेब, WEB व, वेब। DEN ड, डेन, ड, डेन। WET व, वेट, व, वेट। JET ज, जेट, JET ज, जेट। YES य, यस, YES का क्या आएगा, य, यस। FEZ फ, फैज, FEZ क्या है, फ, फैज। KEG क, कैग, KEG क्या आएगा, क, कैग। LEG ल, लैग, LEG का क्या आएगा, ल, लैग। MEN मैन, म, मैन। ओके, LED ल, लेड, LED ल, लेड। NET न, नेट, NET न, नेट। RED र, रेड, RED का र, रेड। PEN प, पेन, PEN प, पेन। TEN ट, टेन, TEN ट, टेन। PET प, पैट, PET प, पैट। ओके, MET म, मैट, MET म, मैट। MET का क्या आएगा, म, मैट। और उसके बाद क्या आएगा, पैग, PEG प, फ, पैग, प, पैग। LET ल, लेट, LET ल, लेट। फिर SCT स, सेट, SCT स, सेट। GEM जैम, ज, जैम। ओके, NET हो गया, नेट हो गया। ओके, सेट, SCT सेट भी हो गया, फैज, लेट, डेन, टेन। ओके, ये भी मोस्टली मैंने आप लोगों को ET वर्स, ई वोवल्स के भी मैंने आप लोगों को समझा दिया है। अब नेक्स्ट कौन सा है, AEI। अभी आई में देखते हैं। आई वोवल साउंड्स, आई। ओके, आई में अभी आई का कौन से वर्ड्स है, PIG, पिग, प, पिग, PIG, प, पिग। फिर BIB ब, बिप, BIB ब, बिप। PIN प, पिन, PIN प, पिन। NIB न, निब, NIB न, निब। FIN फ, फिन, FIN फ, फिन। BIN ब, बिन, BIN ब, बिन। FIG बिगिनिंग साउंड F, फ, फिग, फ, फिग। LID
ल, lid, lid, ल, lid, kit, क, kit, kit, क, kit, lip, ल, lip, lip, ल, lip, kid, क, kid, kid क्या है? क, kid, xix, स, 6, six, स, 6, wig, w, wig, wig, w, wig, sit, s, sit, sit, s, sit, zip, z, zip, zip, z, zip, win, w, win, win, w, win, big, big, b, big, big, b, big, dig, d, dig, dig, d, dig, dig, dig. Okay. dip, dip क्या है? dip, dip, d, dip, fix for mix, fix for mix, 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 mis, mix, hit, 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 jig, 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 lit, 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 rid, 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 rim, rim, tip, tip, tip. Okay. sip, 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 dim, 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 jin, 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 him, him, bin हो गया, 6 feet, read, zip, nib, we have written, yes, nib, nib. Okay, zips हो गया, tip, fig, lid, kin, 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 kin. ओके. आई वर्ड्स भी मैंने आप लोगों को, आई वोवल साउंड्स में जो जो वर्ड्स है वो भी मैंने आप लोगों को सिखा दिया है. अभी आप लोगों के इसमें कोई भी डाउट हो कमेंट सेक्शन पे सेंड कर सकते हैं. अभी इसके अगले वीडियो में मैं आप लोगों को वोवल्स यू और वोवल्स ओ का साउंड्स में 3 लेटर वर्ड सीवीसी पैटर्न्स में आप लोगों को साउंड बिगनिंग साउंड क्या है वो सिखाने वाली. ओके. अब जिसने भी मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है सब्सक्राइब कीजिएगा, बेल आइकन को प्रेस कीजिएगा ताकि आप लोगों को मेरे हर एक नए वीडियोस की नोटिफिकेशन मिलते रहेंगे. थैंक यू.